दोस्तों, अगर आपको इस तरह का प्लास्टिक बॉडी वाला पेडेस्टल फैन, टेबल फैन, वॉल फैन में कैपेसिटर बदलने की ज़रूरत पड़ जाए, तो इस तरह के फैन जो प्लास्टिक बॉडी वाला है, इसे कैसे खोला जाता है, मैं सिर्फ यही बताने जा रहा हूँ इस वीडियो में। ठीक है। अब देखिए, सबसे पहले आपको क्या करना है। सबसे पहले करना यह है कि यहाँ पर देखिए एक स्क्रू होता है। इस स्क्रू को आपको थोड़ा सा ढीला कर लेना होगा, पूरा नहीं खोलना है, सिर्फ थोड़ा सा ढीला कर लेना है। तो मैं इस स्क्रू को ढीला करके आपको दिखाता हूँ। आपको ख्याल रखना है कि इस स्क्रू को पूरा नहीं खोलना है, सिर्फ ढीला करना है, क्योंकि पूरा खोलने का ज़रूरत पड़ेगा ही नहीं तो आप खोलेंगे क्यों। ठीक है। जब मैं इसे ढीला कर लूँगा तो ये जो रिंग इस पंखे में लगा हुआ है, ये आराम से निकल जाएगा। देखिए, मैंने इसे ढीला कर लिया है। अब देखिए, इसे मैं इस प्रकार से इस रिंग को निकाल लेता हूँ तो ये निकल जाता है, और इसके ऊपर वाला जाली भी आराम से देखिए ये निकल गया। ठीक है। अब देखिए, इसे खोलने में सबसे ज़्यादा लोग इसी जगह परेशान हो जाते हैं, यानी कि इसी जगह पर लोग फंस जाते हैं। होता क्या है कि इसमें जो ये आप बीच में नोब देख रहे हैं, ये वाला नोब, इसे इस तरह से घुमाते हैं। ठीक है। जब आप इस तरह से जोर लगा के घुमाएंगे इस नोब को, तो क्या होगा, ये वाला जो आप नोब है, ये नोब, ये टूट जाएगा। इसे इस तरह से नहीं घुमाना है, इसे आप इस तरह से घुमाएंगे तो ये टूट जाएगा। इसे उल्टा तरफ से घुमाना है, इस तरह से घुमाना है। ठीक है। इस नोब को जब भी घुमाना है, उल्टा घुमाना है। देखिए, इस तरह से घुमाना है। ठीक है। तो ये वाला नोब आराम से खुल जाता है। तो मेरा वीडियो बनाने का मकसद यही था कि लोग यहीं पे फंसते हैं, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया खासकर। अब देखिए, ये नोब आराम से खुल गया। अब इस ब्लेड को इस तरह से बाहर खींच लेना है, तो इसे मैं बाहर की तरफ खींच लेता हूँ। देखिए, इस तरह से ये आराम से निकल गया। अब देखिए, यहाँ पर एक स्क्रू लगा हुआ है, तो यहाँ स्क्रू नहीं रहता, यहाँ पर एक पिन रहता है। किसी ने इस पंखे को रिपेयर किया होगा, हो सकता है उसका पिन खो गया होगा, तो उसने इस तरह से स्क्रू लगा दिए हैं। ठीक है। अब क्या करना है, देखिए, ये वाला खोलना है। तो इसे खोलने के लिए आपको क्या करना है, इसे इस तरह से खोलना है। ठीक है। इसे उल्टा नहीं खोलना है, इसे सीधा ही खोलना होगा, इस तरह से। ठीक है। इसे सीधा खोला जाता है, उल्टा नहीं खोला जाता है। इस बात को भी आप ख्याल रखिएगा, क्योंकि आपने पहले वाला जो नोब खोला वो उल्टा खोल दिया, हो सकता है दिमाग में आप उसी तरह बैठाए हुए हैं और इसे आप खोल दें उसी तरह से, तो गलत हो जाएगा। तो इसे मैं खोलने के बाद आपको दिखाता हूँ इस तरह से। देखिए, मैंने इसे खोल लिए हैं और इसका पीछे वाला जाली भी खुल गया है। अब आपको क्या करना है वो मैं आपको बताता हूँ। आपको करना यह है कि इसमें देखिए 4 स्क्रू लगे हुए हैं, 1 2 3 4। ये चारों स्क्रू खोलना है। तो इन चारों स्क्रू को खोलने के बाद मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए, मैंने चारों स्क्रू खोल लिए हैं। अब आपको क्या करना है, इसमें देखिए 4 लॉक लगे हुए हैं, 1 2 3 4। इन चारों लॉक को खोलना होगा। इन चारों लॉक को खोलने के बाद आपको मैं दिखाता हूँ। देखिए, मैंने चारों लॉक खोल दिए, तो ये इस प्रकार से खुल गया है। अब पीछे वाले कवर को आप इस प्रकार से आराम से निकाल लें, और आप कैपेसिटर चेंज कर सकते हैं, या इस जगह पर किसी प्रकार का कनेक्शन का कोई प्रॉब्लम हो तो उसे आप कर सकते हैं, या फिर जो इस जगह पर आपको करना हो वो कर सकते हैं। तो इसमें जो ये कैपेसिटर लगा हुआ है, यानी कि ये जो कंडेंसर लगा हुआ है, ये इस तरह का कंडेंसर इसमें नहीं लगा हुआ रहता है, इसमें दूसरे तरह का कंडेंसर लगा हुआ रहता है। तो किसी ने इसे रिपेयरिंग किया होगा तो उसने इस तरह का कंडेंसर लगा दिए हैं। तो सबका अपना अपना काम करने का तरीका होता है। ठीक है। तो इस तरह का जो पेडेस्टल फैन, वॉल फैन, टेबल फैन को किस तरह से खोला जाता है, यही मैंने आपको इस वीडियो में बताया हूँ। तो वीडियो पसंद आया तो मेरे वीडियो को लाइक करें, मेरे वीडियो को शेयर करें।